आज मेरी मम्मी ने कहा कि कच्चे केले की जो सब्ज़ी होती है वो सिंपल खा के वो हो गई हैं बोर। तो उन्होंने कहा कि चल तू आज कुछ इस कच्चे केले से कुछ मज़ेदार बना। तो आज मैंने बनाए कच्चे केले के कोफ्ते। मैंने उसके लिए कच्चे केले बॉईल करे, मैश किए, फिर उसमें बेसन, नमक, रेड चिली पाउडर मिक्स करके फिर उसके कोफ्ते मैंने बना के फ्राई करके रख दिए थे। फिर मैंने कढ़ाई में यहाँ डाला ऑयल, जीरा, हींग, फिर मैंने पहले अदरक और हरी मिर्च भी डाला था। फिर मैंने टमाटोज़ डाले, फिर इसे इसमें मिक्स किया। अच्छे से मिक्स करने के बाद रेड चिली पाउडर डाला। रेड चिली पाउडर डालने के बाद हल्दी पाउडर डाला। हल्दी पाउडर डालने के बाद मैंने धनिया पाउडर डाला और धनिया पाउडर डालने के बाद मैंने नमक भी मिक्स किया। नमक मिक्स करने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद उसे सॉफ़्ट होने दिया। सॉफ़्ट होने के बाद ये मैंने कोफ्ते इसमें मिला दिए। अब इसे अच्छे से इस कोफ्ते में मसाले एकदम मिल जाए ऐसे मिक्स करना है। अब इसे मिक्स करने के बाद फिर मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। यहाँ पर मैंने पानी ऐड किया, फिर लिड से ढक दिया। अब ये लिड मैंने जब कोफ्ते बन गए तो लिड हटाई तो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। तो मैंने इसे हरे धनिया के साथ सर्व किया। ये देखिए ये कोफ्ते हो गए हैं बन के हो गए हैं रेडी। ये देखिए कैसे लग रहे हैं। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करिएगा। फिर मिलेंगे, बाय।